जंगल में भैंसा और उसका बेटा रहते हैं। भैंसा खाने तलाश में जंगल में गया, तभी पीछे से किसी जानवर ने आकर भैंसे के बच्चे को मार दिया। अब भैंसा पागल होकर इधर उधर देखता और जोर जोर से रोता। फिर तभी लोमड़ी आई और बोली, भैंसा भैया, तुम्हारे बच्चे को बंटी बाघ ने मारा है। भैंसा उसके सामने असमर्थ था। तभी उसे एक तरकीब सूझी। भैंसा रोता हुआ शेर के दरबार में पहुंचा और बोला, शेर महाराज, तुम बंटी बाघ को मार दो, बदले में मुझे खा लेना। शेर के मुंह में पानी आ गया। क्या बात है, नरम नरम मौस खाने को मिलेगा। शेर ने रात के अंधेरे में ही बंटी बाघ का काम तमाम कर दिया। फिर अगले दिन भैंसा आया। शेर ने पूछा, तुमने ऐसा क्यों करा? भैंसे ने बता दिया, बाघ ने उसके बेटे को मारा था। भैंसे की ये बात सुन शेर को अपने बेटे की याद आ गई, जो एक बीमारी से मर गया था। शेर बोला, अगर कमेंट में सभी अपने पापा की लंबी उम्र के लिए लाल दिल भेजेंगे तो मैं तुम्हें नहीं खाऊंगा। भैंसा बोला, प्यारे दोस्तों, लाल दिल भेज दो और मुझे बच्चा लो।